तो दोस्तों आ गया हूँ मैं आज फिर से लेवल एंड स्पाइस में। और मैं आज यहाँ आया हूँ खाने के लिए चिकन राइस। तो बन ही रहा है चिकन राइस, जैसा कि आप देख रहे हैं चिकन डल चुका है फ्राई होने के लिए। और मसाला एक कढ़ाई पे रेडी हो रहा है और एक कढ़ाई पे चिकन तला जा रहा है। इसके बाद आगे ये चिकन डालेंगे, मिक्स करेंगे, राइस डालेंगे, उसके बाद हमें मिल जाएगा खाने को। तो देखते रहिए वीडियो। खाना है कोई चिकन बना लीजिए।